सो हे गाइस आज जो ये दुईटा जाक साउंड बार एंड सबवूफर जो देखुं यही दुईटा जाकर आज साउंड डिटेल्स जनाई जाऊँगी यार साउंड क्वालिटी फ्रेंड्स केमती रोचे या परचेज फ्रेंड्स करेंगे कि नहीं यही वीडियो जानीपर यार जो फ्रेंड्स वाट टे रोचे 160 वाट्र ये दुईटा जाक साउंड बार एंड सबवूफर आसता है ये दुईटा जाक साउंड बार जब आप परचेज फ्रेंड्स करने चाहते तो ताले साउंड क्वालिटी शुणी सारापर या परचेज करें। तो चलते फ्रेंड्स ये साउंड टेस्ट करिए ये दुईटा जाक साउंड बार एंड सबवूफर एंड एवं किसी म्यूजिक को फ्रेंड्स प्ले करुँची शुणी पारे कि केमती यार म्यूजिक क्वालिटी फ्रेंड्स रोचे। सो फ्रेंड्स यार साउंड टेस्ट शुणा पूर्व आपण को रेकमेंड रोचे कि आपण मैंने इयरफोन को यूज करनी कहीं इयरफोन जब यूज कर डिटेल्स आप जापर यार साउंड क्वालिटी केमती रोचे बेस एंड यार टेरिबल केमती रोचे। सो चलते फ्रेंड्स एवं वीडियो को स्टार्ट करिया। स्टार्ट करा पूर्व जब यार अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो जब देखी ना फ्रेंड्स आई बटन में लिंक कर देती आपड़ ताकू जाकि देखिपारे यार प्राइस केते रोची आ फुल डिटेल्स से वीडियो मुझे जन। तो चलो फ्रेंड्स वीडियो को एबे स्टार्ट करिया। तो फ्रेंड्स एबे किसी म्यूजिक को प्ले करची एंड म्यूजिक को प्ले कर सारा परे यार साउंड फ्रेंड्स जानीपर जमती कि मुझे टीवी रे फ्रेंड्स कनेक्ट कर देची एंड टीवी रे कनेक्ट कर सारा पर देखिपारे ये ब्लूटूथ मोड रे कनेक्ट हो रही ये ब्लूटूथ मोड रे किछटा टीवी रे साउंड को मुझे प्ले करची एंड जानीपर यार साउंड क्वालिटी फ्रेंड्स केमती रोची। Thinking about better days. Do you ever get in this pain? 'Cause I don't know if I can do this again. Now you got me wondering why you let me die alone inside. I die for you, I cry for you, I try for you. Tell me why you left me bleeding. म्यूजिक को प्ले फ्रेंड्स प्ले करछी got me thinking now, should I take it or leave it out? It got me thinking now, and now I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you? Not if I never get you. किसी म्यूजिक सॉन्ग को प्ले करना फ्रेंड्स। बेस फ्रेंड्स यार फुल अच्छी एंड बेस जदि फुल अच्छी यार साउंड फ्रेंड्स मते जानिबा केमती यार साउंड रोची। इयरफोन फ्रेंड्स यूज करंतु यार साउंड क्वालिटी बेटर जानीपर कुछ म्यूजिक प्ले करिया। धीरे धीरे पामे चाह भूल के जानो तमे जालो जा मोहि जानी दो जानो तमे जा
म्यूजिक को फ्रेंड्स प्ले कर नउची तो साथ भी कण होची ए कथा तो साथ भी कण होची ए कथा कहि की पाइबु घरे दे दे उत्तर तू दे दे थारे मन काई खोजी भूले ओठरू तुझे बेचारे गेलु हस्त फुआरा पड़ी गलाई छाती का सारा आली भागा तो मना कथा अनुबाद करी रखिले तू मते पुणी मोठरो सारी सानू फिट लगदी जदू नचनी तू डिस्को चलट लगदी Te digo cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. बेस्ट क्वालिटी फ्रेंड्स सुनी पार्को यार बेस्ट क्वालिटी कीमती से morning तक baby move your like baby सारी रात से morning तक दी मैंने मैं तक दा नो माहौल में टेंक भी मैंने पी हाँ फिर भी थोड़ी चढ़ने लगी नशे सी चढ़ गई ओए नशे सी चढ़ गई पतंग सी लड़ गई ओए कुड़ी पतंग सी on the floor let me see you get low baby let you मेरे नाल on the dance floor come on now sing with me आते देखी देला पारे काकू देखी नाही सो फ्रेंड्स ये थिला ए साउंड बार एंड सबवूफर साउंड डिटेल्स आई थिंक मु बजा भी भाबुची जदि एई वीडियो जदि पूरा आपण देखिचंती तो ताले कोनोसी वीडियो आपण को देखिया पई पड़िबोनी काहेकि ना यार साउंड डिटेल्स फ्रेंड्स मु आपण को डिटेल्स रे जणे देछि कि यार साउंड फ्रेंड्स केमिति रहउची आ जदि पूरा साउंड डिटेल्स जाने पई चाहुचंती हेडफोन को जदि फ्रेंड्स यूज करी आपण से साउंड गुडी को सुनिचंती तो ताले फ्रेंड्स एक्चुअल साउंड केमिति रहउची आपण नियाति भाबरे जानि पारथिबे तो ସେଥିପାଇଁ এই ভিডিওটিକୁ फ्रेंड्स एट एंड करछि सो फ्रेंड्स जदि भिडियोटिକୁ पसंद करछंती तो ताले भिडियोକୁ लाइक करनेबे आ चैनल को जदि फ्रेंड्स सब्सक्राइब एते पर्यंत करि नाहंती तो प्लीज सब्सक्राइब फ्रेंड्स करनियंतु तो फ्रेंड्स गोटे नेक्स्ट टॉपिक एंड नेक्स्ट कंटेंट सहित पुणी थरे आपण सह देखा हबो।